हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे क्रिस्पी पोटैटो फिंगर्स। फ्रेंड्स, परवीन्स पकवान को सब्सक्राइब कर लीजिए और लेटेस्ट वीडियो के अपडेट के लिए साथ में बेल आइकन को भी हिट कर लीजिए। पोटैटो फिंगर्स बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 4 मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। इन्हें मैंने उबाल लिया है। उबालने के बाद में इसका हमें छिलका उतार देना है और इसे हमें ग्रेट कर लेना है ग्रेटर की मदद से। तो ये देखिए, छोटे वाले ग्रेटर से मैंने चारों भी आलू ग्रेट कर लिए हैं। अब नेक्स्ट गैस के ऊपर एक बर्तन में हम 1 कप पानी ले लेंगे। अब हम इसमें 1 छोटा चम्मच तेल डालेंगे और पानी में अभी हम एक उबाल आने देंगे। तो ये देखिए, अब पानी में उबाल आ गया है। अब हम इसमें 1 कप सूजी मिलाएंगे। अब गैस को हम बंद कर देंगे और सूजी को हम ढक करके फूलने के लिए रख देंगे। इसे ढक देते हैं और सूजी फूलने तक इसे रख देते हैं। तो ये देखिए, अभी सूजी ने पूरा पानी सोख लिया है। ये अच्छे से फूल भी गई है और ये ठंडी भी हो गई है। अब ये हमने जो पोटैटो ग्रेट करा है वो ले लेंगे और इसमें अब हम ये सूजी मिला लेंगे। अब हम इसमें 3 बारीक कटी हुई हरी मिर्ची मिलाएंगे। 2 से 3 चम्मच हम यहाँ पर बारीक कटा हुआ हरा धनिया मिलाएंगे और इसमें नमक मिला देते हैं। स्वाद अनुसार नमक मिला देंगे। नमक और मिर्च का प्रोपोर्शन आप अपने टेस्ट के हिसाब से रखिए। अब इन सारी चीज़ों को हम हाथ से मिक्स कर लेंगे। अगर मिक्स करते वक्त गुठलियाँ लग रही है हाथ को, तो इस तरह से इसे हमें उंगलियों से दबाते हुए गुठलियों को तोड़ लेना है और इसका एक हमें इस तरह से डो बना लेना है। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा तेल ले लेंगे कटोरी में और हाथों को तेल से ग्रीस कर लेंगे। अब इसमें से हम थोड़ा सा डो लेंगे। हम जितने साइज़ या शेप के आपको पोटैटो फिंगर्स बनाना है उतना डो लेकर के इसके हम इस तरह से लंबे लंबे फिंगर्स की साइज़ के फिंगर्स बना देंगे। तो ये देखिए, इस तरह के फिंगर्स हमें बनाना है। बहुत ज़्यादा पतले या फिर बहुत ज़्यादा मोटे नहीं रखना है इसे। मीडियम साइज़ के फिंगर्स बनाना है और ये तकरीबन हम 3 इंच तक के फिंगर्स इस तरह से बना के रख देंगे। फिंगर्स बच्चों को बहुत पसंद होते हैं। बच्चों को क्या, हम बड़ों को भी ये फिंगर्स बहुत पसंद होते हैं। बच्चे और बड़े बड़े मज़े से ये खाते हैं। इस तरह से हमें सारे फिंगर्स बनाकर रख देना है। तो ये देखिए, अब इसमें से कुछ फिंगर्स मैंने बनाकर रख दिए हैं। अब तेल भी मैंने गर्म होने के लिए गैस के ऊपर रख दिया था, तो इसे अब हम तलेंगे। इसे तलने के लिए जो तेल हम लेंगे वो बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए। ये पोटैटो फिंगर्स हम मीडियम हॉट तेल में फ्राई करेंगे।
तेल को एक बार चेक कर लेते हैं। तो देखिए अब तेल हमारा गर्म हो गया है। अब हम इसमें एक एक करके फिंगर्स डाल देंगे। एक बार में जितने आपके कढ़ाई में फिंगर्स आते हैं इतने ही डालेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम पे रखेंगे और इन्हें अच्छा सा गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। तो देखिए जब ये नीचे से फ्राई हो जाएंगे तो ये कढ़ाई से चिपकेंगे नहीं और ये फूलकर ऊपर आ जाएंगे। अब इसे हमें पलट देना है और इसी तरह से ऊपर की साइड भी हमें फ्राई करना है। अब इस तरह से इसे गोल गोल घुमाते हुए हमें चारों तरफ से अच्छे से फ्राई करना है। लाइट गोल्डन ब्राउन कलर आने तक ही इसे फ्राई करना है। ये देखिए इसमें बहुत ही बढ़िया लाइट गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे, टिश्यू पेपर पे इसे निकाल कर रख देंगे। और इसी तरह से हम बाकी के पोटैटो फिंगर्स भी फ्राई कर लेंगे। डालने के बाद हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे। जब तक ये नीचे से फ्राई होकर तेल में इस तरह से तैरने नहीं लगते तब तक इसे हम पलटेंगे नहीं। तो देखिए अब ये नीचे से अच्छे से छूट गए हैं। अब इन्हें पलट कर हम चारों तरफ से अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इस तरह से इसे घुमाते हुए हमें फ्राई करना है ताकि ये अच्छे से चारों तरफ से गोल्डन ब्राउन हो जाए। तो देखिए अब ये बैच भी हमारा फ्राई हो गया है। इसी तरह से हम सारे पोटैटो फिंगर्स बैचेस में फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमारे क्रिस्पी और टेस्टी पोटैटो फिंगर्स बनकर रेडी है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और ख़ासकर बच्चे तो इसे खाना बहुत पसंद करते हैं। तो मैं आपको दिखाती हूँ ये कितने क्रिस्पी बने हैं। तो ये देखिए ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं। बाहर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट बनते हैं। तो आप भी ज़रूर इसे ट्राई करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक